लग रहा है। ये फोन है मेड इन इंडिया। चलो फटाफट से बॉक्स को काट लेते हैं और इसका उद्घाटन कर देते हैं। खुल जा सिम। तो सबसे ऊपर ये हमारा फोन है। तुम कड़क माल है। ओके ये रहा हमारा फोन। क्या बात है, चमचमाता हुआ फोन। बॉक्स में और देखते हैं भाई क्या है। टाइप सी केबल है और इसकी अगर लंबाई नापते, लंबी है। केबल की मजबूती भी है। बाकी ये 10 वॉट का चार्जर है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज तो भाई ये रहा हमारा ऊह यंत्र। बैक से देखने में ये फोन कुछ ऐसा दिखाई देता है और फ्रंट से ये ऐसा दिखाई देता है। इसके डिजाइन की क्या ही बात करूं, सच बताओ भाई इसका जो डिजाइन है, लुक है, शानदार दिखता है देखने में। हालांकि इसका जो बैक है वैसे है